दोस्तों इस दुनिया में हर साल 2.1 बिलियन टन से भी ज्यादा कचरा जनरेट होता है। तो क्या हो अगर सारा कचरा किसी वोल्केनो में डाल के जला दिया जाए? क्या ऐसा करने से सारा कचरा खत्म हो जाएंगे? वेट इतना भी जल्दी नहीं, लेट मी एक्सप्लेन। दोस्तों ऐसा करने से काफी खतरनाक हो सकता है, क्योंकि पहली बात तो ऐसा करने के लिए वोल्केनो के पास जाना हमें काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। और अगर किसी भी तरह हम वोल्केनो के पास चले भी जाए तो वोल्केनो का सरफेस इतना ज्यादा गर्म रहता है कि इसमें ठंडा कचरा डाल देने से बहुत ही बड़ा बॉम्ब जैसा धमाका होगा, जिसकी वजह से आसपास के सब कुछ बिखर जाएंगे। और इतना ज्यादा कचरा जलने के बाद धरती पर पोल्यूशन बहुत ही ज्यादा बढ़ जाएंगे और हमें इससे काफी बड़ी बड़ी बीमारी हो सकती है।